हेलो जी, कोई आपको तहे दिल से याद किया है। आपके चाहने वाले का कॉल आया है। प्लीज़ कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो मिस्टर, प्लीज़ पिक अप द कॉल। कोई आपको बहुत ही तहे दिल से याद किया है। देख लीजिए एक नज़र अपनी फ़ोन पर। आपकी फ़ोन की रिंग बहुत देर से बज रही है। प्लीज़ रिसीव द कॉल, नहीं तो कॉल कट जाएगी। प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़ पिक अप द कॉल।